अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद मेरे भाइयों। मैं आपकी बहन सैयदा नाहिदा खादरी, NRK 24 न्यूज़ की एडिटर इन चीफ एंड खिदमत खल्क की प्रेसिडेंट। जैसे कि आप लोग जानते हैं 6 अक्टूबर संडे यानी इतवार का दिन है आज। और सबसे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि मेरे इस वीडियो को आप लोग शेयर करिए, क्योंकि आपके शेयर करने से कई सारे ऐसे मजबूर और मुस्तहिक बहनों की मदद हो सकती है। जैसे कि आप लोग को याद होगा 2 दिन पहले मैंने एक वीडियो बताया था, फ्राइडे के दिन 4 अक्टूबर जुम्मे के दिन फ्राइडे के दिन मैंने एक वीडियो बताया था कि बाबा नगर में एक बहन रहती है हमारी, जो बहुत ही ज्यादा मजबूर और मुस्तहिक बहन है। उनके शौहर के एक्सीडेंट की वजह से हाथ टूट गया था और बहुत ज्यादा बीमार है इनके शौहर, कुछ काम ज्यादा नहीं कर रहे हैं, कुछ भी कर नहीं सकते काम उन्होंने। तो बहन पहले सिंग मशीन पर कपड़े सीती थी, लेकिन अपने शौहर के इलाज के लिए बहन को सिंग मशीन अपनी बेचना पड़ा, घर का सामान बेचना पड़ा, जिसकी वजह से बहन बहुत ज्यादा परेशान थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बहन की जो ख्वाहिश थी कि उनको एक सिंग मशीन दिलाई जाए जिससे वो फिर से कपड़े सीकर अपना घर चला सकती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप देख सकते हैं उनके लिए सिंग मशीन का इंतजाम हो चुका है। ये विद्या कंपनी का सिंग मशीन है, पैर की मोटर के साथ, और साथ में पूरा कंप्लीट स्टैंड मशीन और पैर की मोटर साथ में है। इसलिए जुमला 5,500 रुपए की मशीन है ये, और साथ ही में मैंने 1,500 रुपए की मदद दे रही हूँ। टोटल इस बहन को 7,000 रुपए की मदद दी गई है। खिदमत खल्क की तरफ से इस बहन को मशीन और पूरे टोटल मदद मिला के 7,000 रुपए की मदद दी गई है। और इंशाल्लाह आगे भी हम ऐसे कई सारे मजबूर और मुस्तहिक और बेवा बहनों की मदद करते रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मेरे को बहुत बहुत शुक्रिया मैडम ने 7,000 की मदद करे। लेकिन मशीन खराब मम्मी की वजह से बेच डाली थी, फिर से मैडम मेरी मदद करे, 7,000 की मुकम्मल पैसे दिला दिए मेरे। इंशाल्लाह आगे भी हमारा काम इस तरह करते रहेंगे। खुदा हाफिज, जय हिंद।